मशहूर सिंधी लोक दास्तान है। ये कहानी एक वफादार बीवी की है जो अपने महबूब शौहर की तलाश में हर किस्म की मुश्किलात में से गुजरती है। सस्सी भंभोर के राजा की बेटी थी। सस्सी जब जवान हुई तो उसकी खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक फैल गए। पुन्नू ने जब सस्सी के बारे में सुना तो उससे मिलने का इश्तियाक पैदा हुआ, जिस पर नौजवान शहजादे ने भंभोर का सफर किया। पुन्नू ने सस्सी के वालिद से शादी की ख्वाहिश जाहिर की और सस्सी का वालिद उसे पुन्नू से ब्याहने पर तैयार भी हो गया। लेकिन पुन्नू का वालिद और भाई इस शादी के खिलाफ थे। भाइयों ने पुन्नू को समझाने की कोशिश की और धमकाया, मगर पुन्नू किसी तौर से न माना, तो उन्होंने दूसरा तरीका अपनाया। बज़ाहिर वो पुन्नू की शादी पर रजामंद हो गए और पुन्नू की शादी में शरीक भी हुए, जहां उन्होंने पुन्नू को बहुत ज़्यादा शराब पिलाई, जिससे वो अपने आप से भी बेखबर हो गया। वो लोग पुन्नू को बांधकर एक ऊंट पर लादकर अपने आबाई इलाके केच ले आए। अगली सुबह जब सस्सी को एहसास हुआ कि उसके साथ धोखा हुआ है तो वो गुस्से और गम की कैफियत में नंगे पांव केच की तरफ चल दी। जहां महबूब से दूरी का गम था, वहीं ये सफ़र कुछ यूं भी दुश्वार था कि सफ़र में सस्सी को खुश्क रेगिस्तान से गुजरना पड़ा, मगर उसने अपना सफ़र जारी रखा। तमाम सफ़र में वो पुन्नू पुन्नू पुकारती रही। इंतहाई प्यास की हालत में उसे एक गुडरिया मिला, जिसने उसे पीने को पानी दिया। गुडरिया की नीयत उसकी खूबसूरती को देखकर खराब हो गई। सस्सी वहां से भाग गई और रब से दुआ की कि उसे छुपा ले। खुदा ने उसकी दुआ सुनी, ज़मीन शक हुई और वो उसमें समा गई। सस्सी ने अपने आप को पहाड़ों की एक वादी में दफन पाया। अगले रोज जब पुन्नू को होश आया तो वो भी सस्सी सस्सी पुकारते हुए भंभोर की तरफ भागा। रास्ते में उसकी मुलाकात उसी गुडरिये से हुई जिसने उसे सारा माजरा सुनाया। पुन्नू ने भी अपने रब से वही दुआ की और जमीन एक बार फिर शक हुई और पुन्नू भी उसी में समा गया और अपने आप को उसी पहाड़ी की वादी में दफन पाया जहां सस्सी दफन थी। ये अफसानवी कब्र आज भी मौजूद है। यहाँ अब जो नज्म मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो नज्म इमरान फिरोज का एक शाहकार है। सस्सी की तरफ बढ़ते पुन्नू के कदम और मट्टी तले दबी सस्सी बेयकीनी है, इंतज़ार है, लेकिन ये सफ़र भी तो बेकार है। सस्सी कलाम कर रही है, अपनी अधूरी मोहब्बत और सितम ज़रीफ़ी का शिकवा कर रही है। वो अब पुनल से कहती है, पुनल अब लौटना कैसा। मोहब्बत खान वादे के हरम में गड़ गई अब तो, मेरे हर ख्वाब पे मट्टी की चादर चढ़ गई अब तो। मेरे इश्वे मेरे गमज़े अदाएं मर गईं अब तो, दुआएं मर गईं अब तो, वफ़ाएं मर गईं अब तो। पुनल अब लौटना कैसा। पुनल सहरा गवाही है, ये सांसों की तनाबों पर तना खैमा गवाही है। हथेली की दराड़ों में छुपे आंसू गवाही हैं। खनकती रेत में उलझे अटे गेसू गवाही हैं कि मैंने इंतहा से इंतहा तक तुमको मांगा है। शहर भंभोर के खस्ता महलों के फ़कीरों से, सड़क पर बिछ गए हर दम दुआ करते गरीबों से, यतीमों से, ज़ईफ़ों से, दिलों के बादशाहों से, नियाज़ों में, दुआओं में, सदाओं में पुकारा है। अमावस रात में उठकर खलाओं में पुकारा है। पुनल तुम क्यों नहीं आए, पुनल तुम क्यों नहीं आए। पुरानी खानकाहों में, शहर के आस्तानों पर, मज़ारों मस्जिदों में, मंदिरों में देख लो जाकर। कहीं तावीज़ लटके हैं, कहीं धागे बंधे होंगे, कहीं दीवार पर कुछ खून के छींटे पड़े होंगे। पुनल मंजर दुहाई है, ये सब इसकी गवाही है कि मैंने बेनिशानी तक निशान से तुमको मांगा है। तुम्हारे केच के रास्ते पे मैं हर शाम रुकती थी,
हर एक राहरू के पैरों को पकड़कर इल्तिजा करती कि मेरा खान लौटा दो, मेरा ईमान लौटा दो। कोई हंसता, कोई रोता, कोई सिक्का बढ़ा देता, कोई तुम्हारे रास्ते की मुसाफत का पता देता। वो सारे लोग झूठे थे, सभी पैमान कच्चे थे। पुनल तुम एक सच्चे थे, पुनल तुम क्यों नहीं आए, पुनल तुम क्यों नहीं आए। पुनल भंभोर की गलियां, वो कच्ची ईंट की नलियां, जिन्होंने खादमाओं का कभी चेहरा नहीं देखा, उन्होंने एक शहजादी का नोहा सुन लिया आखिर, उन्होंने एक शहजादी का नोहा सुन लिया आखिर। धड़क जाती हैं वो ऐसे अमावस रात में जैसे किसी ख्वाबों में लिपटी माँ का बच्चा जाग जाता है। वो सरगोशी में कहती हैं कि देखो, भूख से ऊंचा भी कोई रोग है दिल का। सुना करते थे कि ये काम है बस पीर कामिल का, कि वो उल्फत को मट्टी से बड़ा एजाज कर डाले। ये किस गंदी ने अफशां जिंदगी के राज कर डाले। पुनल मैं गंदी मंदी हो गई, मैं यार की बंदी, सो मेरी जात से पाकीज़गी का खोजना कैसा। पुनल अब लौटना कैसा, पुनल अब लौटना कैसा। खुदा के वास्ते मत दो, खुदा के पास बैठी हूँ, रहीने खानाए करबो बला के पास बैठी हूँ। फलक एक आईना खाना जहाँ से रोशनी जैसी दुआएं लौट आती हैं। ज़मीं संगलाख वीराना जहाँ पर जाने वाले लौट कर आते नहीं लेकिन सदाएं लौट आती हैं। पुनल आवाज़ मत देना, पुनल आवाज़ मत देना, मैं अब आवाज़ की दुनिया से आगे की कहानी हूँ। मैं उन शहरों की रानी हूँ जहाँ मैं सोच के बिस्तर पे जुल्फ़ें खोल सकती हूँ, जहाँ मैं बेकरार राजों की गिरहें खोल सकती हूँ, जहाँ पर वक्त साकित है निगाहे यार की सूरत, जहाँ पर आशिकों के जिस्म से अनवार की सूरत। मोहब्बत फूट कर एक बेकरार हाले में रक्सा है, मगर आवाज़ मत देना कि हर आवाज़ सदमा है। पुनल आवाज़ मत देना, पुनल पुनल तुम आदमी निकले, पुनल तुम आदमी निकले। किसी हवा की सूनी कोख से दूजा जन्म लेकर भी तुम एक आदमी निकले। मैं आदम जाम ज़ादी थी, मैं शहरे आरज़ू की हसरत नाकाम ज़ादी थी, मगर फिर भी पुनल तुमसे, तुम्हारे दीदाए गुम से मेरी चाहत ने जिस अंदाज से नजरे करम मांगा। बताओ इस तरह इतनी रियाजत कौन करता है, बताओ खाक से इतनी मोहब्बत कौन करता है। तुम्हारे हर तरफ मैं थी, मेरी आवाज़ रक्सा थी, मेरी ये ज़ात रक्सा थी कि जैसे फिर तवाफ़े ज़िंदगी को ज़िंदगी निकले, कि जैसे घूम कर हर चाक से कूज़ा गरी निकले, मगर तुम आदमी निकले। पुनल तुम आदमी निकले। पुनल वापस चले जाओ, पुनल वापस चले जाओ। कहाँ इस लामकान नगरी में मातम करने आए हो। पुनल ये रेत के जर्रे, ये ख्वाहिश के फरिश्ते हैं जो अनदेखे परों के जोम में टीलों के सीनों से उड़ाने चाहते हैं पार नीले आसमानों की। इन्हें क्या इल्म कि वो पार तेरे केज के जैसा, इन्हें क्या इल्म कि वो पार तेरे केज के जैसा। ये ऊंटों की कतारें, ये ऊंटों की कतारें मेरे अश्कों की कतारें हैं जो मेरे गाल के सहारा के टीले से गुजरती हैं तो मेरे दहन के सूखे कुएं तक रींग जाते हैं। इन्हें क्या इल्म कि सूखा कुआं भंभोर के जैसा, इन्हें क्या इल्म के सूखा कुआं भंभोर के जैसा। पुनल ये रेत के टीले, ये एहराम हकीकत हैं, न जाने कितने एहरामों तले कब्रे मोहब्बत है। कहाँ इस्लाम का नगरी में मातम करने आए हो। तुम्हारे अश्क और नोहे यहाँ कुछ कर नहीं सकते।
انہیں کہنا جو کہتے تھے فسانے مر نہیں سکتے، انہیں کہنا کہ وہ سسی جو آدم جام زادی تھی، جسے دل نے صدا دی تھی، جو اشکوں کی منادی تھی، وہ سسی ہجر کی رسی پہ لٹکی مر گئی کب سے، وہ سسی ہجر کی رسی پہ لٹکی مر گئی کب سے، طلاقیں لے کے پردیسی سہاگن گھر گئی کب سے، یہاں کوئی نہیں رہتا، یہاں کوئی نہیں رہتا سوائے ریگ بسمل کے، پنل واپس چلے جاؤ، پنل واپس چلے جاؤ، یہاں اندھی ہوائیں ٹھوکریں کھاتی ہیں ٹیلوں سے، پتا دیتی ہیں جانے کون سے بے نام قاتل کا، یہاں کوئی نہیں رہتا سوائے ریگ بسمل کے، پنل اب لوٹنا کیسا، پنل اب لوٹنا کیسا، پنل واپس چلے